देखो इस खाने वाले चैलेंज को कौन जीत पाता है। सबसे पहले इन अंकल को जेली को खिलाया जाता है। जेली का स्वाद अच्छा होने के कारण अंकल जेली को आसानी से खा जाते हैं। फिर उसके बाद ये आंटी आती है और उन्हें चॉकलेट केक को खिलाया जाता है। चॉकलेट केक अच्छा होने के कारण आंटी जल्दी जल्दी केक को खा जाती है। फिर इस लड़के का नंबर आता है और उसे ड्रैगन फ्रूट खिलाया जाता है। जैसे ही लड़का फ्रूट को खाता है उसे फ्रूट अच्छा नहीं लगता है और वो उस फ्रूट को मुंह से बाहर निकाल देता है। अब इस लड़की को केला खिलाया जाता है। लेकिन आगे देखने से पहले जो भी माँ को सच्चे दिल से प्यार करता है वो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, जो भी वीडियो को लाइक करेगा उसे रास्ते में एक सोने की चेन मिल सकती है, इसलिए कंजूसी मत करना। जैसे ही लड़की केले को खाती है केला टूटकर नीचे गिर जाता है, जिससे वो लड़की केले को पूरा खा नहीं पाती है।